हेलो हाय फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा चैनल पे स्वागत है। भी मैं आपको बेबी कॉकटेल्स कैसा फीड कराया जाता है वो दिखाऊंगा। और इस वीडियो को चालू करने से पहले मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ, मेरा चैनल को आपको स्वागत है और आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और मैं आपको नया नया वीडियो ऐसे ही अपडेट करता रहूँगा। और मैं आज इस वीडियो पे आपको दिखाना चाहता हूँ पेट्स लाइफ का, जो पेट्स लाइफ का फूड मैं अमेज़ॉन से लिया हूँ। और ये अच्छा क्वालिटी का फूड है। कॉकटेल्स के लिए मेरा 2 कॉकटेल्स राइस भी हुआ है अच्छा तरीके से। और हाँ, ये तो बहुत अच्छा है और सस्ता भी मिल रहा है। इसका दाम है 400 या 380 ऐसा होता है अमेज़ॉन में। आप फ्लिपकार्ट में भी आपको जल्दी से मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। और इसको कैसे फीड कराया जाता है मैं आपको दिखाऊंगा। और इसमें थोड़ा गर्म पानी लेना है, मेरा 2 कॉकटेल बेबीज है, इसलिए मैं 1.5 स्पून लूँगा फीड को। 1 स्पून और 1 स्पून पूरा लेता हूँ और थोड़ा थोड़ा इतना ही लेता हूँ क्योंकि ज़्यादा हो जाता है। और इसको थोड़ा पानी मिला लेता है। आप इसको 10-15 ml ऐसा पानी मिला सके। मैं तो अंदाज़ा से मिला रहा हूँ, मेरा तो अंदाज़ा से ही मिलाते आ रहा हूँ। तो इतना पानी मिला लिया है, देखिए इसमें है पानी मिला लिया है। और इसको अच्छे से मिक्स करना है। I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me. कोई कोई लोग ऐसा स्पून से भी फीड कराते हैं और
कोई लोग इस सीरीज को ट्यूब लगा के भी कराते हैं। ट्यूब लगा के कराना मुझे थोड़ा अनसेफ लगता है कि ऐसा वो गलत जगह में घुस गया तो भी वो बेबी कॉकटेल्स को हानिकारक हो सकता है। इसलिए मैं डायरेक्ट इसको ऐसा कॉकटेल का बेबी को ऐसा पकड़ के उसका मुंह में सामने ऐसा लेके गया तो अंदर फीड अपने आप ही ले जाएगा। अभी ये कॉकटेल मेरे पास अभी 1 हफ्ता से फीड ले रहा है, इसलिए जल्दी से लेता है। नया कॉकटेल का बच्चा रहा तो जल्दी से नहीं लेता है, क्योंकि उसका जो पेरेंट्स उसको खिलाते हैं ना, वो उसको एडजस्ट हुआ रहता है। अभी तो ये मेरा कॉकटेल हैंड फीडिंग के लिए एडजस्ट हुआ है। देखिए मैं ऐसा स्लोली प्रेस करता हूँ, वो स्लोली हैंड फीडिंग लेता है। फुल फास्ट भी प्रेस मत करिए, और इसको थंब से प्रेस करें, क्योंकि वो करेक्ट ले जाता है, एक ही लेवल पे जाता है। थोड़ा क्योंकि अभी तो बहुत भूखा है कॉकटेल, वो बाहर भी ऐसा स्प्रिंकल करता है, क्योंकि उसका एयर भी ब्रीथिंग भी चलता है ना, इसलिए थोड़ा दीजिए, वो लेता रहता है। थोड़ा मतलब वो यहाँ लग जाता है, इसलिए थोड़ा उसको वाइप करिए। आप अगर फर्स्ट टाइम फीडिंग कराते तो कोई एक्सपर्ट के पास थोड़ा देख के फीड करवाए, क्योंकि ये थोड़ा हानिकारक भी हो सकता है। आप एकदम से फीड भी मत कराइए, क्योंकि आप गलत जगह पे उसका फीड दिया तो कॉकटेल बच्चा डायरेक्टली मर भी सकता है। उसका लंग्स में अगर फीड गया तो मर भी जा सकता है। इसलिए डायरेक्टली आप फीडिंग के लिए मत जाइए, फर्स्ट बिगिनर रहा तो। आप किसी के पास पहले 2-3 बार देख के उनके पास देख के फीड कराइए। मैं बहुत स्पीडली भी नहीं फीडिंग करवाता, क्योंकि उसको अगर गलत जगह में वो ले लिया तो भी उसको हानिकारक हो सकता है।
सा देखिए और चेक कीजिए। हाँ, इसका अभी भी भरा नहीं है, अभी थोड़ा फीडिंग करना पड़ेगा। और करो आप। एकदम से भी फीड मत कराए, क्योंकि वो तकलीफ में हो जाएगा। थोड़ा करके फीड कराए। शायद अभी बढ़ गए हो। हाँ, अभी बढ़ गया है। जो ये खुला है दिख रहा है, ये भर गया है। ये भरने के बाद अब इसको फीड मत कराए। और ये अभी तो इसका पेट भी भर गया है। और इसको वो पूरा साफ करके ही रखिए, क्योंकि नहीं तो गंदा हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, और थैंक यू मेरा वीडियो देखने के लिए पूरा। थैंक यू।